हाय फ्रेंड, फिर से आप लोग एक न्यू वीडियो लाए हूँ और इस वीडियो में आप लोग को पता चल ही गया होगा कि क्या चीज़ के बारे में बताने वाले हैं। मेरा थंबनेल से आप लोग पता चल ही गया होगा। तो अगर आप लोग उसके बारे में पूरा जानकारी लेना चाहते हैं, पूरा आप लोग पूरा स्टेप बाय स्टेप जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, थोड़ा सा स्किप नहीं कीजिएगा। अगर स्किप कीजिएगा तो आप लोग जो परेशान हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग स्वागत है हमारे चैनल बीके टेक पर नोट वन का सोल्यूशन टेक। अभी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटा दो जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके लिए आप लोग को जो है अपना क्रोमो, कोई भी आप लोग ब्राउजर होगा अपना क्रोमो खोले। चलिए ये क्रोमो ही खोल लीजिए। क्रोमो खोलने के बाद आपको यहाँ सर्च करना है न्यू हिंदी जो है लेटेस्ट 2021। आप लोग यहाँ जैसे सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद आप लोग जो है इस तरह का कुछ ऑप्शन आप लोग के सामने आ जाएगा। तो पहला ऑप्शन आप लोग उस पर क्लिक कर दीजिए। आप ये छोटा सा वीडियो आप लोग को समझ में आया तो ठीक है, नहीं तो दोबारा दोबारा देख सकते हैं। पहला पर जैसे क्लिक कीजिएगा, पहला पर क्लिक करने के बाद आप लोग को बहुत सारा जो आप लोग इसमें आप लोग को रिंगटोन देखने को मिल जाएगा। हर तरह का न्यू न्यू रिंगटोन आप लोग देखने को मिल जाएगा। जैसे आप लोग देख सकते हैं, आप लोग बहुत सारा इसमें आप लोग जो न्यू न्यू रिंगटोन आप लोग देखने को मिल जाएगा। और इसमें आप लोग बहुत सारा पेज आप लोग देखने को मिल जाएगा। बहुत सारा पेज आप लोग कोई पेज आप लोग ओपन कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, आप लोग के सामने है। आप लोग हर तरह का आप लोग को पेज इसमें जो है देखने को मिल जाएगा। जो भी पेज आप लोग देखना चाहते हैं, तो आप लोग यहाँ से क्लिक करके पेज में जा सकते हैं। नहीं, चलिए हम कोई एक डाउनलोड करके आप लोग दिखाते हैं। उस जिसे डाउनलोड करना है उस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह ऑप्शन आए तो इसे क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज जैसे कीजिए तो आप लोग देखिए ओपन ऑप्शन देखिए आप लोग के सामने इस तरह कुछ ऑप्शन आ गए। तो आप लोग यहाँ पर सुन भी सकते हैं, सुन के आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग यहाँ सुन सकते हैं। सुनने के बाद आप लोग को थ्री डॉट दिख रहा होगा। आप लोग को थ्री डॉट पर आप लोग जो है क्लिक कर दीजिए। जैसे आप लोग थ्री डॉट पर क्लिक किए डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। डाउनलोड पर जो है क्लिक कर दीजिए। डाउनलोड करने आप लोग यहाँ देखिए डाउनलोड आप लोग को हो गया। तो आप लोग इस तरह का अपना जो है रिंगटोन अपना डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा डाउनलोड करने में। आप लोग दोबारा दूसरा भी गाना डाउनलोड कर सकते हैं। तो उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप लोग जो है थ्री डॉट पर क्लिक कीजिएगा। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आप लोग जो डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप लोग जो है वहाँ से जो है अपना फाइल से जाकर जो रिंगटोन जो है सेव कर सकते हैं। अपना फाइल में जाइएगा, रिंगटोन सेव कीजिएगा। वहाँ से आप लोग कोई प्रॉब्लम नहीं होगा सेव करने में। तो अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। घंटा को जरूर कर दीजिएगा और आप लोग न्यू न्यू रिंगटोन सेव कीजिए। चलिए आज के इतना, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद।